बिल्कुल ही गर्म हो गया है एंड दिस इज़ 125 ग्राम ऑफ this and I will just shake it nicely very fast and just close it. अब इसमें प्रेशर बनेगा एंड जैसे ही एक सीटी होगी we will just wait for a while and then it will be done. So let's count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 and it is almost done guys. मैं थोड़ा सा और वेट कर रही हूँ. ओके अब मैंने गैस ऑफ कर दिया है. 53 54 55. अब थोड़ी सी पॉपकॉर्न वाली स्मेल आ रही है तो हम इसको खोलेंगे. ओके आई गेस हो चुका है. लेट्स सी. Damn, it's all done. Look at this. कितना अच्छा हुआ है.